दोस्तों मैं निर्मल बाइक रिपेयर, जैसे कि मैंने आपको सामने गाड़ी रॉयल एनफील्ड क्लासिक थंडरबर्ड खोली हुई है। दोस्तों इसमें जो साउंड आ रहा था, ये जो गरारी होती है टाइमिंग की, दोस्तों फिट करते समय दो तीन चीज़ों को ध्यान रखें। जैसे कि ये ऑयल पंप की ओल्डिंग है, और दोस्तों ये बुश है, खोलते समय गिर जाता है, इस चीज़ का ध्यान रखें आप। और इस ये प्लेट है, इस प्लेट की इसमें होती हैं दोनों, ये यहाँ लगती हैं। कनेक्ट कर दिया इनको। जब भी काम करो दोस्तों सावधानी से काम करो। ये वार्सल इधर लगी है दोस्तों, ये प्लेट होती है इसकी। बाकी दोस्तों मैं गाड़ी स्टार्ट करके दिखाऊंगा कैसा साउंड है इसका। ये देख सकते हैं, दो बड़े पेच है, एक छोटा है, छोटा सबसे यहाँ लगेगा। ये चीज़ों का ध्यान रखें आप। दो आमने सामने, एक नीचे। एक मेरे पास रॉयल एनफील्ड आई हुई है, जिसके मैंने सर्विस से काम करना है, वो आपको मैं दिखाता रहूँगा जैसे वीडियो बनती है। दोस्तों जब भी आप काम करें, खोलें गाड़ी ध्यान से खोलें, जिससे आपको गाड़ी में दिक्कत ना आए, और सफाई से थोड़ा सा काम लीजिए आप। गाड़ी बहुत बढ़िया और शानदार बनेगी। जय हिंद। दोस्तों मैं निर्मल बाइक रिपेयर, आपको सामने मैंने जो गाड़ी खोली थी रॉयल एनफील्ड, दोस्तों मैंने फिट कर दी है। अब इसको स्टार्ट करके देखते हैं। बिल्कुल ओके रिपोर्ट है। पहले खटपट ज़्यादा थी इसके अंदर, अब ठीक है, पहले से बहुत बढ़िया। ये गाड़ी बिल्कुल देख सकते हैं।